You are a mature soul. You are not an immature soul. Seeing everybody equally is called as Pandita, Samadarshanaha. That is the yoga. Samatvam yoga uchyate. Seeing everything as same, everybody as the same, even if the enlightened master or a non-enlightened master, even a dog or a dog eater, everybody is the same. To see the sameness everywhere is called a yoga. Then you are a pandit. Then you are an enlightened master. You are a yogi. Bhagavad Gita asks Arjuna to become a yogi. And what is yoga? Samatvam yoga uchyate. Everybody is equal. Nobody is greater, nobody is lower. This is the message from Bhagavad Gita. Bhagavad Gita wants everybody to become a yogi. And what is yoga? Samatvam yoga uchyate. The doer and the non-doer are equal. The knower and the non-knower are equal. The advanced and the non-advanced, they are all equal. I want everybody to look at the Bhagavad Gita and understand that samatvam yoga uchyate. Siddhya siddhyau samau bhutva samatvam yoga uchyate. Whether you have become successful or you are a failure, doesn't matter. Siddhi means perfection. Asiddhi means failure. Siddhya siddhyau samau bhutva. Both are same. That sameness is called a yoga. When you see different things in different ways, it is viyoga. You are not in yoga. You have not become a yogi. The doer and the non-doer are same. The knower and the non-knower are the same. Everybody is the same. Everything is the same. Whether you know it or not, they are the same. So see the sameness everywhere. Don't consider anything as a success, don't consider anything as a failure. Siddhya siddhyo samabhutva samatvam yoga uchyate. Siddhya siddhyo, siddhi and asiddhi. Siddhi is success. Asiddhi is failure. Siddhya siddhyo samabhutva samatvam yoga uchyate. In the eternal scheme of things, everything is okay. In the temporary scheme of things, you think something is okay, something is not okay. But in the eternal scheme of things, everything is okay. To arrive at that situation in the mind, that is becoming a yogi. A yogi cannot see failure anywhere. Not a yogi can see success anywhere. A yogi cannot see highness anywhere or lowness anywhere. A yogi sees everything as the same. When you have achieved that sameness, you are a yogi, according to Bhagavad Gita. And Bhagavad Gita says, hey, guy, you become a yogi. You try your level best. Whether you are successful or failure, it doesn't matter. You try, that's all. Even if you don't try also, you are a yogi. You are perfect because the same is there everywhere. अद्भुत किया आंटी फ्रेंड्स, सब कुछ एक ही नजर से देखने वाला ही योगी है। कहीं न कहीं हम ध्यान मार्ग में आकर
आत्मज्ञान में आकर साधना करते हुए थोड़ी सी बदलाव अपने भीतर देखकर अपने आप को थोड़ा एक शुद्ध आत्मा समझकर कहीं ना कहीं हम ये सोच रहे हो बाकी सभी लोग सही नहीं है, हमसे बहुत नीचे हैं, हम ग्रेट हैं, तो हमको फिर से और एक बार याद दिलाने के लिए कि हर कोई अपनी अपनी स्थिति में परफेक्ट है, सब इक्वली है, हम आगे जा रहे हैं तो एक ही है और कम में है तो भी एक ही है। जैसे कि फर्स्ट क्लास में पढ़ने वाला उनकी जगह में वो सही है, अगर हम डिग्री तक आ गए तो डिग्री में भी हम करेक्ट है, अपनी पोजिशन में, डिग्री पढ़ने का था तो डिग्री पढ़ रहे हैं, अगर पीएचडी कर रहे हैं तो पीएचडी कर रहे हैं, फर्स्ट क्लास वाला फर्स्ट क्लास में, क्योंकि वो फर्स्ट क्लास का स्टेज में वो परंपरा में आगे बढ़ेगा। वाओ, वंडरफुल लेसन फ्रेंड्स। इस एक बात को भी अगर हम डेली याद रख ली, हमारे भीतर कहीं भी इस एगो आ गए कि हम कहीं आगे बढ़ रहे हैं, कुछ पढ़ा कुछ हो गए, तो हमको यह एक बात याद दिलाएगा आज पति जी की कि दैट वी ऑल हैव वन ओनली, एवरीबॉडी इज राइट एंड एवरीबॉडी इज परफेक्ट इन दैट प्लेस। थैंक यू फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज का दिन हम योग परंपरा के बारे में जानेंगे। हर हमेशा हमको हम कौन है, कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, ये क्या हो रही है हमारे साथ में, कौन सी स्थिति में हूँ मैं, आगे बढ़ रही हूँ या कहीं ठीक है कि नहीं, कहीं डाउट हमको आते हैं, जीवन के लेकर कितने प्रश्न होते हैं, तो इन सारे प्रश्नों का समाधान आज पत्री जी ने हमको दिया है योग परंपरा के माध्यम से। कितने ही उपनिषदों का सारांश है, जन्म परंपरा का सारांश पूरा हमको एक छोटी सी बुक में हमको योग परंपरा का बहुत ही आसानी से हमको एक्सप्लेन किया फ्रेंड्स। तो योग हम हमारे जन्म किस तरह से हम आगे बढ़ते हैं, अभी सर ने बोला हर कोई एक ही स्थिति में है, तो आगे कौन है या पीछे कौन है, आगे और कहाँ जाना है, कैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, तो क्या है हमारी डेस्टिनेशन, अभी जान गए निर्वाण, तो निर्वाण स्थिति में हम है कि नहीं है और कितना समय है, ये सब बताते हुए और एक इम्पोर्टेंट वन बताते हैं सर, योग परंपरा में हर एक सोल को, हर एक आत्मा को समय लगती है, वो परंपरा के हिसाब से गुणों का बदलाव जन्म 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 लेकर के वो निर्वाण प्राप्त करती हैं। मगर एक वाल्मीकि जैसा, एक विश्वामित्र के जैसा, और वाल्मीकि विश्वामित्र और एक भी व्यक्ति है, हाँ, हमारे मिलहरपा, जो क्या सोच लिया कि मैं इसी जन्म में महान परिनिर्वाण प्राप्त करूंगा बोलकर इतनी कठिनाई से साधना करके वो निर्वाण से महापरिनिर्वाण प्राप्त करते हैं। तो वैसा हम भी अपनी परंपरा में जहां भी हैं, आज हम जानेंगे इस जन्म परंपरा में, इस योग परंपरा में हम कहाँ हैं और कहाँ से हमको कहाँ जाना है, और हम ये नहीं सोचना कि अगर अच्छा हजारों जन्म है बाकी आराम से अभी खाएंगे पियेंगे सोएंगे, ये भी सोच सकते हैं, नहीं मुझे इसी जन्म में मुझे निर्वाण प्राप्त करनी है, तो भी हमको सारी विधियां हमको बता दिया जाएगा कि कहाँ से हम कैसे हम उस स्थिति को पहुंच सकते हैं, निर्वाण स्थिति को। तो हर स्थिति को आगे बढ़ने का एक ही एक रास्ता है, ध्यान साधना। जितना हम ध्यान साधना करेंगे, जितना साधना करेंगे, जितना जो ज्ञान हम ले रहे हैं उस ज्ञान को हम भीतर उतार रहे हैं, धारण कर रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं, जी रहे हैं, तभी हम अपनी जन्म परंपरा में आगे बढ़ेंगे, नहीं तो हम वहीं पर रुक जाएगा। तो आज हमारे समक्ष में हमारी सबसे नन्ही सी परी श्वेत पद्म साहू आई है फ्रेंड्स। अगर आप सोच रहे हैं छोटी बच्ची है, तो हमारे सामने योग परंपरा बताने के लिए कोई मामूली व्यक्ति नहीं बता सकते फ्रेंड्स, कहीं जन्मों का संस्कार, हाईएस्ट संस्कार है, ऋषि की स्थिति में है तो इस जन्म परंपरा को समझकर हमें बता सकते हैं। तो उस आत्मविज्ञान हमने सुना है, आज हम योग परंपरा हमारे प्रिय श्वेता के माध्यम से हम पत्री जी के कॉन्सेप्ट को सुनकर और अच्छी तरह से हम कौन से स्थिति में है जानकर, किस तरह से हम कहाँ पहुंचना है, किस तरह से पहुंचना है, सारे ज्ञान को हम जानेंगे फ्रेंड्स। लेट अस ऑल वेलकम अ डियर मोस्ट लिटिल वन श्वेत पद्मा साहू, जोरदार तालियों से। यस, ओवर टू यू श्वेता।
थैंक यू मैम. यस, सभी प्यारे मित्रों को मेरा प्यार भरा नमस्कार. और मैं अपने को बहुत सौभाग्यशाली मानती हूँ कि अभी पत्री जी की प्रबोध में मुझे योग परंपरा के बारे में बताने की मैम ने सुझाव दिए हैं. और रागिणी मैम, रविंद्र सार, अरुणा ज्योति मैम, सभी टीम मेंबर्स को मैं तहे दिल से ग्रेटिट्यूड देती हूँ. और आज का जो टॉपिक है वो मेरे जीवन में सबसे करीब है. मतलब उसमें से मैंने बहुत कुछ सीखा है. मैं कहाँ तक पहुँचा हूँ, कहाँ से मुझे क्या करना है, सब कुछ उसमें डिटेल्स पत्री जी ने बताए हैं हमें. तो हम जानेंगे योग परंपरा के बारे में और उसको जानकर ही हम अपने आप को परख सकेंगे कि हम कहाँ पे है, किस स्थिति में है. ये हमारे पितामह पत्री जी के कॉन्सेप्ट है. और आध्यात्मिक मार्ग में हम कौन से स्थिति में है, हमारे ह्यूमन इवोल्यूशन के हम कौन सी स्थिति में है, यह हम जान सकेंगे इसके द्वारा. हम सभी जानते हैं कि हम मानव जन्म पे आने के पहले हम खनिज साम्राज्य से आए हैं और उसके बाद पशु प्लांट किंगडम होते हुए पशु साम्राज्य से आए हैं. तो पशु साम्राज्य में भी हम पहले हिंस प्राणी के रूप में आए थे. उसके बाद जो पेट्स एनिमल है उसके रूप में आए थे. तो ऐसे करोड़ों जन्म के बाद हमने यह मनुष्य जन्म को धारण किया है. तो जब हम वनस्पति जगत, जब हम प्लांट किंगडम से आए हैं, जो एनिमल किंगडम है वो ग्रुप सोल है, वहां पे समूह आत्मा की तरह थे. पर जब हम प्लांट किंग एनिमल किंगडम से ह्यूमन किंगडम में आए तो हम इंडिविजुअल सोल बन गए. तो धीरे धीरे हमारा विकास होने लगा है. जंतु साम्राज्य से विकसित होकर हम सब सामूहिक आत्मा से एक व्यक्तिगत आत्मा, इंडिविजुअल सोल के रूप में मानव ह्यूमन कॉन्शियसनेस मानव जन्म में आए हैं. तो इस मानव शरीर में भी हम बार बार जन्म लेते हैं और इसको हम जन्म परंपरा कहते हैं. यह आत्मा तरह तरह की स्थिति में प्रवेश करता है और कई बार पुण्यात्मा, अंशात्मा बनकर यह आत्मा आता है मानव शरीर में. कई बार आत्मा विभिन्न गैलेक्सीज, सौरमंडल से भी मानव शरीर में आता है. तो ये तीन तरह का कैटेगरी हो गया कि हम जंतु साम्राज्य से मानव संप्रदाय में आए, या हम पुण्यात्मा से अंशात्मा बनकर आए हैं, और या हम गैलेक्सी से, सौर जगत से, स्टार सिस्टम से हम यह मानव शरीर में आए हैं. तो यह सही है कि मानव कभी पशु साम्राज्य में नहीं जाता है, पर कभी कभी जरूरत के समय वह पशु योनि में जाकर फिर आ सकता है, अगर कुछ एक्सपीरियंस लेना हो वहां से. तो श्रीमद् भगवद गीता में यह कहा गया है कि
बहुनाम जन्मनाम अंते ज्ञान बान माम प्रपद्यन्ते, कि अनेक जन्म के बाद, बहु जन्म के बाद अंतिम जन्म में मानव, कोई मानव ज्ञानवान रूप में पैदा होता है। वह ज्ञान को ग्रहण करता है। तो हम जानेंगे कि कैसे यह सब होता है। तो जब जन्म परंपरा से हम सब आए हैं, तो पांच गुण होता है। पहले तमोगुण प्रधान होता है, दूसरा रजोगुण प्रधान रहता है, तीसरा सात्विक गुण प्रधान रहते हैं, चौथा शुद्ध सात्विक गुण, पांचवा में निर्गुण स्थिति में हम आते हैं। तो तमोगुण, जब आत्मा पहली बार मानव शरीर में आता है तो तमोगुण प्रधान रहता है। वहां पे सिर्फ उसको खाना पीना रहना मौज मजलिस करना, उसमें वो जीवन व्यतीत कर लेता है, अपने सांसारिक सुखों की पूर्ति करने लगता है। उसमें उसको 50 जन्म लग जाता है, 50 से 100 जन्म लग जाता है। तो उसके बाद आत्मा, यह आत्मा के चयन के ऊपर निर्भर करता है कि वो कौन से रूप में जाएगा। अभी तो तमोगुण से रजोगुण की तरफ आता है। इसमें आत्मा को सुविधा तो प्राप्त होता है, पर एक लीडर के रूप में रहना चाहता है, पद प्रतिष्ठा पाना चाहता है, तो उसका अभिलाषा उच्च होने लगता है सांसारिक तौर पर। तो यह रजोगुण प्रवृत्ति में जन्म लेता है। पर इसका, जब तमोगुण और रजोगुण में रहता है, तो वह उसमें आत्मा का ध्यान के बारे में, स्पिरिचुअलिटी के बारे में, वहां पे उसका ख्याल नहीं जाता है। आत्मा की जो शाश्वत स्थिति है उसके बारे में वो कुछ भी नहीं जानता है। जब वो आत्मा रजोगुण से सात्विक गुण में प्रवेश करता है, तब वो योग परंपरा में प्रवेश करता है। तब से शुरू होता है योग परंपरा, सात्विक गुण से योग परंपरा शुरू होता है। तो इसके चार विभाग है, हमारे पत्री जी ने जो बताए हैं। पहला है कर्म योग, दूसरा है भक्ति योग, तीसरा है राजयोग, चौथा है ज्ञान योग। तो इसमें ये जो चार योग है, उसमें भक्ति योग का प्राधान्य नहीं दिए है, क्योंकि हमारे सारे लोग मूर्ति पूजा, देवता के पूजा, उसको भोग लगाना, इन सब में निर्वाण की प्राप्ति नहीं होता है। उसका गलत अर्थ सबको समझ लिए। असली में भक्ति योग इसको बोलते हैं स्वस्वरूप अनुसंधानम भक्ति इति अभिद्यन्ते, अर्थात स्वस्वरूप, अपने स्वरूप का अनुसंधान करना भक्ति योग कहा गया है। भक्ति का कोई दूसरे अर्थ से संबंधित नहीं है। यह स्वस्वरूप क्या है, उसका अनुसंधान कैसे किया जाता है, इसको असली रूप में जानना ही भक्ति कहा जाता है। पर सामान्य तौर में लोग इसको भक्ति नहीं मानते हैं। मंदिर जाना, पूजा करना, प्रार्थना करना, इसको भक्ति मानते हैं। तो इसीलिए पिरामिड स्पिरिचुअल सोसाइटी मूवमेंट में भक्ति योग को छोड़कर कर्म योग को, ज्ञान योग को, राजयोग को इस
तीन योग को प्राधान्य दिया गया है। तो जब कर्म योग आता है, कर्म योग का कर्म योग पार्ट वन, उसके बाद कर्म योग का दो विभाग है, कर्म योग पार्ट वन है, कर्म योग पार्ट टू है, ज्ञान योग पार्ट वन है, ज्ञान योग पार्ट टू है, और ध्यान योग राजयोग। तो हम जानेंगे कैसे कर्म योग प्रधान होता है, कर्म योग का कितना विभाग होता है। जब यह आत्मा कर्म योग में प्रवेश करता है तो उसका चार अवस्था होता है। हर एक अवस्था, हर एक योग की स्थिति में आत्मा एक जन्म ले सकता है या कई जन्म ले सकता है, यह उसके ऊपर डिपेंड करता है। यह अपने स्वयं के चुनाव के ऊपर निर्भर करता है। तो कर्म योग के जो चार अवस्थाएं हैं, उसमें पहले क्या है कि अगर हम किसी का बुराई नहीं कर रहे हैं, अगर हम किसी का भलाई नहीं सोच सकते हैं, तो किसी का बुराई भी ना करें, किसी प्राणी को दुख ना पहुंचाए, मांस मछली ना खाओ, शराब सिगरेट ना पिए, किसी जीव की हिंसा ना करे, किसी के साथ लड़ाई झगड़ा भी ना करे, ये सब दुर्व्यवहार से हम मुक्त हो जाए, हम दुर्व्यवहार किसी से ना करें। तो इसको अभ्यास करते करते कर्म योग जो पार्ट वन के चार विभाग है, पार्ट टू की अवस्था आता है कि दूसरे के भलाई में हमारे भलाई होता है। जितने जितने हम दूसरों के भलाई करते जाएंगे उतना हमारा भी अच्छा होता होगा। परोपकाराय फलन्ति वृक्षाः, जैसे वृक्ष परोपकार के लिए वो फल देता है, तो परोपकार करना, रास्ता सफाई करना, नेत्रदान, वस्त्रदान, अन्नदान करना, समाज सेवा करना, सामाजिक स्तर पे सेवा करना, ये सब सेकेंड अवस्था में आता है। तो जितना जितना हम समाज सेवा करेंगे उतना उतना हमारा जीवन भी सुखमय होगा। यहाँ ध्यान और आत्मज्ञान की बात नहीं है। थर्ड अवस्था में क्या आता है, अच्छे कर्म करने से अच्छा फल मिलता है, जैसे कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। इसके लिए भगवद गीता में एक श्लोक है, कर्म नैवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्म फल है तुर्भुर, मा ते संगस्व कर्मणि, अनासक्त कर, कर्म करो पर उसकी फल की आकांक्षा मत करो, क्योंकि जैसा बीज बोगे वैसा ही फल उगेगा। जीसस क्राइस्ट ने यह बताए हैं, आज यू सो सो यू रीप। अगर आप नीम की बीज बोते हो तो बर्गर की पेड़ होने वाला नहीं है, नीम की पेड़ ही होगा। इसके लिए फल की आकांक्षा नहीं करना है और केवल कर्म करते जाना है। पर कौन सा कर्म? शुभ कर्म, परोपकार कर्म। यह है थर्ड स्टेज। फोर्थ स्टेज में है कर्ता भाव को छोड़कर कर्म करना है, साक्षी की स्थिति में रहकर कर्म करना है। कर्ता भाव मतलब क्या है, मैंने यह कर्म किया, मैंने आज इतना पेड़ लगाया, तो जो जो मैं की भाव होता है
मैंने आज इतने लोगों को ध्यान सिखाया, ये भी एक कर्तापन ही है, चाहे वो अच्छे कर्म के लिए भी हो। मैंने आज इतने लोगों को सेवा किया, मैंने आज इतने सेशन में ध्यान जाकर सिखाया। तो ये सारा जहां पर मैं सृष्टि होता है वहां पर कर्ता भाव आता है। जब मैंने किया तो उसका फल भी मुझे भोगना पड़ेगा। तो यह कर्म सिद्धांत है, इसमें जन्म मृत्यु का परंपरा भी आ जाता है। इसलिए जब हम कर्ता भाव को छोड़कर, जब हम कर्ता भाव को छोड़कर मतलब साक्षी की स्थिति में कि यह सब हो रहा है, कैसे हो रहा है, देह के द्वारा, प्राण के द्वारा, इंद्रिय के द्वारा ही सारा कार्य हो रहा है और हम सिर्फ देखने वाले हैं, इसको जानने वाले हैं। साक्षी की स्थिति में रहकर कर्म करना, यह होता है कर्म योग का पार्ट फोर। कर्ता भाव छोड़कर साक्षी की स्थिति में कर्म करना। तो ये हम संक्षिप्त रूप में जानेंगे कि कर्म योग पार्ट वन के चार अवस्था है। पहला अवस्था यह है, अगर आप भलाई नहीं कर रहे हो तो कोई बात नहीं, किसी का बुरा भी ना करो, सभी प्राणी को कष्ट ना दो, किसी को मत मारो, लड़ाई झगड़ा ना करो, रक्तपात ना करो, गर्भपात ना करो। सेकेंड अवस्था है, सभी की सहायता करो, भिन्न भिन्न तरीके से सबका मदद करो, पौधे लगा सकते हो, किसी को कुछ सिखा सकते हो जो आपके पास है। थर्ड अवस्था में क्या है, जो कर्म कर रहे हो उसके फल की चिंता मत करो, सिर्फ शुभ कर्म, अच्छे कर्म करते जाना है, क्योंकि जो बीज हम बोएंगे वही फल आएगा, वही वृक्ष पैदा होगा। तो कर्म सिद्धांत को जानकर सिर्फ शुभ कर्म ही करना है। फोर्थ स्टेज में क्या आता है कि यह कर्म योग में विकसित होते होते कर्ता, यह लास्ट स्तर में यह आते हैं कि कर्ता भाव को छोड़कर, मैं भाव को छोड़कर कर्म करना है, साक्षी की स्थिति में रहकर कर्म करना है। तो जहां पर साक्षी की बात आता है तब से ज्ञान योग में हम प्रवेश करते हैं, ज्ञान योग के पार्ट वन में हम प्रवेश करते हैं। तो ज्ञान योग के पार्ट में क्या है, इसमें भी चार स्तर है। पहला स्तर है श्रवण, दूसरा स्तर है मनन, तीसरा स्तर है निधिध्यासन, चौथा स्तर है साक्षात्कार, आत्म साक्षात्कार। तो पहला हम जानेंगे कि श्रवण कैसे करना है। यहाँ पे वेद उपनिषद का सार आ जाता है कि श्रवण कैसे करना है। श्रवण के समय केवल सिर्फ सुनना है, 100% सुनना है। सुनने के समय कुछ कुछ जो आत्मा की जरूरत है वो अपने आप ऑब्जर्व होता जाएगा, उसके प्रति वहां पे मन और बुद्धि को नहीं लाना है, सिर्फ सुनना है। जब पूर्ण तरह से हम श्रवण कर सकेंगे तभी हम मनन कर पाएंगे। तो जो भी वेदों की हो, उपनिषद की हो, गुरु की हो, शब्द को तात्पर्य से सुनने को श्रवण कहते हैं। तत्त्वमसि, अहम ब्रह्मास्मि, शिवोहम, सोहम, ये सारे शब्द को तात्पर्य से सुनना है। उसके बाद मनन, यह जीव और ब्रह्म कैसे एक है। तो यह
जो एकत्व का ज्ञान है वो कैसे है उसको बाद में श्रवण के बाद हम मनन करना है। धीरे धीरे श्रवण जब आप सही तरह से करोगे अपने आप उस चीज को मनन करने लगोगे। जीसस क्राइस्ट ने यह कहा है, अनलेस दाइन टू आईज बिकम वन यू कैन नॉट एंटर द किंगडम ऑफ गॉड। वो यह कहे है कि जब आपका दो चक्षु वो एक नहीं हो जाता है तब तक आप ईश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते हो। तो यह चर्म चक्षु की बात नहीं कर रहे हैं, वो थर्ड आई की बात कर रहे हैं। तो यह क्या है? जब यह हम सुन रहे हैं उसके बाद यह तो सत्य है, इसके बाद इसको मनन करना, इसके ऊपर चिंतन करना। श्री कृष्ण ने श्रीमद् भगवत गीता में यह कहा है कि ते तम भुक्त्वा स्वर्ग लोकम विशालम क्षीणे पुण्य मर्त्य लोकम विशन्ति। हे अर्जुन, तुम स्वर्ग लोक यानी कि बाद भी पुनः पुनः इस मर्त्य लोक में आते रहते हो। आब्रह्म भुवानाम लोकाम पुनरोवर्तिनो अर्जुन मामुपेत्य तु कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। जब तक आप ब्रह्मलोक तक भी जाएंगे तो भी आपको यहाँ पर आना पड़ेगा। तो यह क्या है सारा चीज, इसको तो हम पहले नहीं जानते थे। तो जब इस चीज ये सारा चीज को हम सुनेंगे तो उसके बाद हम धीरे धीरे ये स्वर्गलोक क्या है, यह ब्रह्मलोक क्या है, धीरे धीरे इसको मनन करने लगेंगे। इसको मनन करते करते आत्मा का कई जन्म बीत जाता है, तब वह थर्ड स्टेट में आता है निधिध्यासन, कि मैं कैसे आत्मा हूं, मैं कैसे यह शरीर नहीं हूं। तो जो असली मैं है इसको हम समझकर, इस विषय को जानकर आत्म स्थिति में जाने लगेंगे, आत्म स्थिति में रहना प्रारंभ करेंगे। अगर मैं आत्मा हूं तो यह शरीर नहीं रहेगा तो भी मेरा जीवन रहेगा। यह सब यह सारा चीज धीरे धीरे हम जानेंगे। अपने को इस शरीर में सीमित ना रखकर अपना जो शुद्ध आत्म स्थिति है जो पूर्ण विश्व में व्याप्त है, जो चैतन्य स्थिति है, उसमें रहना प्रारंभ करेंगे। तो सारा चीज को अनुभूति में लाना, ये धीरे धीरे यह नहीं हो मैं यह हूं। जिसका श्रवण में हो जाता है उसका मनन करने की जरूरत नहीं है, जिसका मनन करने में भी हो जाता है वो आत्म स्थिति में आ जाता है, उसका निधिध्यासन करने की जरूरत नहीं है। ये है ये एक एक चीज एक एक में रत्न है, श्रवण मनन उसके बाद निधिध्यासन। जिसका मनन में नहीं हो रहा है उसको निधिध्यासन करके आत्म स्थिति में आना है। तो चौथा स्थिति है साक्षात्कार, तभी उसका साक्षात्कार आत्म साक्षात्कार की अनुभूति होता है। तो ये ज्ञान योग का चार पार्ट है, श्रवण मनन निधिध्यासन साक्षात्कार, निर्विकार की स्थिति, निराकार की स्थिति, साक्षीभूत की स्थिति में वो आ जाता है।
तब ही जब वो साक्षी बोध की स्थिति में आ जाता है तब उसको सारा जीवन एक नाटक की तरह लगता है, एक खेल की तरह लगता है। जो भी ज्ञान योग की चरम स्तर पे आत्म साक्षात्कार के स्तर पे आ जाते हैं उनको यह सब माता माता नहीं है, वो माता की तरह, वो जब यह दुनिया एक रंगमंच है और हम सब एक एक एक्टर है तो वो एक्टिंग की एक्टिंग करेगा। मतलब जैसे फिल्म में कोई चोर है, कोई हीरो है, कोई हीरोइन है, तो वहां पे वो जो भी है वहां से आने के बाद उस उनके अंदर यह सारा नहीं रहता है, क्योंकि उन्हें अच्छे वहां पे वो रोएंगे, वहां पे हंसेंगे, सब कुछ करेंगे, पर वो उनके अंदर वो नहीं रहता है क्योंकि वो नाटक कर रहे हैं, उनको पता है। उसी तरह जब हमको असली तरह से यह अनुभूति के स्तर पे यह पता चलेगा कि हम यह शरीर नहीं है, शरीर के जो संबंधी है यह सब भी हमारे नहीं है, क्योंकि हम आत्मा है जो सब जगह रहता है, जो प्राणी में भी, पशु में भी, मनुष्य में भी, सब जगह कण कण में रहने वाला आत्मा है। तो वह इस संसार में खुशी खुशी में, आनंद में वो जिएगा और एक नाटक की तरह इस संसार को देखेगा। All the world is a stage. We are all mere actors. We start and form, do our part and then depart. अरे जब हमें पता चल जाता है कि हम आत्मा है, ये दुनिया एक रंगमंच है, हम यहाँ पे माँ की भूमिका निभाने आए हैं, एक पुत्र की, एक पुत्री की भूमिका, एक पति की, एक पत्नी के रूप में एक भूमिका निभाने आए हैं, और यहाँ पे जाने के बाद यह सब कुछ भी नहीं रहता है। जैसे हम एक धर्मशाला में जाते हैं तो उसको हम घर मानकर वहां बैठ नहीं जाते हैं, क्योंकि हमें पता है हम वहां से एक दिन छोड़कर जाने वाले हैं। तो उसी तरह का हमारा अवस्था इस शरीर में रहता है, हम इस शरीर में रहते हैं अछूता होकर, डिटैच होकर रहते हैं। शंकराचार्य ने भी यह बोला है, तुमको हम कुत आयात को मे जननी को मे तात इति परिभाव्य सर्वमसारम विश्वत्यक्त्वा स्वप्न विचारम भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते संप्रति काले सन्निहित काले नई नई रक्षति दुख पराले भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। यहाँ पे कौन भैया है, कौन भगिनी है, मैं कौन हूँ, मेरे माता कौन है, मेरे पिता कौन है, इस तरह सब जगह एक स्वप्न के समान लगता है, ये शंकराचार्य जी ने बोले हैं। तो साक्षात्कार प्राप्त होने के बाद ये संसार एक रंगमंच की तरह लगता है, जहां पे हम सिर्फ हमारा पार्ट निभाते हैं और चले जाते हैं। स्त्री स्तर में आता है जब कर्म योग पार्ट वन हो जाने के बाद, ज्ञान योग पार्ट वन में प्रवेश करके आ जाने के बाद हम ध्यान योग में प्रवेश करते हैं, एकात्मा ध्यान योग की स्थिति में आता है।
जैसे कठोपनिषद में नचिकेता ने यह बोले हैं कि यमराज के पास जाकर वो इतने छोटे से बच्चे वो क्वेश्चन करता है कि मैं मर जाने के बाद क्या होता है, मुझे स्वयं को जानना है। तो राजयोग ध्यान योग है, जो योग की राजा है, किंग ऑफ द योगा इज राजयोगा। मतलब कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग से भी उच्च है ध्यान योग। वहां पे और ज्ञान की बातें सुनने को प्रयास नहीं करते हैं, वहां पे हम अनुभूति की कक्षा में प्रवेश करते हैं, वहां हम ध्यान की कक्षा में प्रवेश करते हैं। कैसे? हमारे पत्री जी ने जो बताए है आनापानासति ध्यान, दोनों आंखों को बंद रखना है, हाथों को प्रेस करना है और अपने सहज आती जाती सांसों के ऊपर ध्यान देना है। योगा चित्त वृत्ति निरोधः, अपने चित्त वृत्ति का निरोध होता है। यतिश्री नेत्र जो है दिव्य चक्षु को उजागर करते हैं। हम यह स्थूल शरीर नहीं है, हम जो आत्मा है, यह जो सुना था ज्ञान योग स्तर में, तो इसका अनुभूति के स्तर में हम जान पाते हैं कि हम कैसे स्थूल शरीर नहीं है, हम सूक्ष्म शरीर है, हम फिजिकल बॉडी नहीं है, हम एस्ट्रल बॉडी है, हम कैसे कैजुअल बॉडी है, हम कैसे कारण शरीर है, उसको हम जान पाते हैं। सूक्ष्म शरीर सूक्ष्म लोक का भ्रमण करता है, सूक्ष्म शरीर का यात्रा होता है, एस्ट्रल बॉडी ट्रैवलिंग होता है। जीसस क्राइस्ट ने, गौतम बुद्ध ने, महावीर ने इस ध्यान साधना के बारे में बताए हैं। तो मानव की चेतना ध्यान योग में प्रवेश करता है। द किंगडम ऑफ गॉड इज विद इन, वो भगवान के साम्राज्य बाहर नहीं है, वो हमारे अंदर है, हम जान पाते हैं। तो हम जानेंगे, हम थोड़ा देर इसके, अभी थोड़े देर में हम ध्यान में बैठेंगे क्योंकि ध्यान योग की बात आ रही है, तो हमें भी कुछ देर तक ध्यान करना है। दोनों आंखों को बंद रखना है, अपने मुंह को बंद रखना है, कोई भी चश्मा पहने हैं तो उसे उतार दीजिए। कहीं पर भी हम बैठ सकते हैं, कुर्सी पर हो चाहे सोफा पर हो, अपने पैरों दोनों पैरों को क्रॉस कर लीजिए। अपने दोनों आंखों को सहज रूप से बंद रखें। और अपने सहज आती जाती सांसों के ऊपर ध्यान देंगे। कोई भी सोच विचार नहीं, सिर्फ अपने आती हुई और जाती हुई सांस। जितना उम्र है कम से कम उतने मिनट तक हमें ध्यान करना चाहिए। जब हम हाथों को क्रॉस करते हैं
तो हमारे 10% ऊर्जा हमारे पास रहता है। जब हम पैरों को क्रश करते हैं तो हमारे 10% ऊर्जा हमारे पास रहता है। जो हम जब हम आंखों को बंद रखते हैं तो हमारा 80% ऊर्जा हमारे पास रहता है। एक शक्ति श्रृंखल, एक एनर्जी की श्रृंखल हो जाता है। ध्यान निर्विषय मन, सभी बाहर के विषयों से मन को हटाकर अपने श्वासों पे ध्यान दीजिए। जब तक ये दोनों चर्म चक्षु एक होकर दिव्य चक्षु में रूपांतरित नहीं होते हैं, तब तक तुम ईश्वर के साम्राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। ध्यान से हम द्वंद्वत्व से एकत्व की ओर बढ़ते हैं। जैसे हम नहाते हैं तो शरीर का शुद्धिकरण होता है। ध्यान ही आत्मा का नहाना है। विश्व ऊर्जा से विश्व शक्ति से वही आकाश गंगा है। हम ही वो शिव स्वरूप आत्मा है। हम सभी ध्यान के द्वारा उस आकाश गंगा को, उस कॉस्मिक एनर्जी को घन कण में प्रवेश होते हुए महसूस करो। ध्यान सत्य ज्ञान प्रसारिणी, ध्यान सर्व रोग निवारण, ध्यान
सकल भूम करे। ध्यान कोई मंत्र जप नहीं है, ध्यान कोई विजुअलाइजेशन भी नहीं है, सिर्फ अपने सहज सरल श्वासों के ऊपर। अपने को केंद्रित करना है, आती हुई सांस और जाते हुए सांस। अगर कोई भी विचार आ रहा है तो सिर्फ अपने ध्यान को सांसों के ऊपर लगाना है, साक्षी की स्थिति में केवल आती जाती सांसों को देखना है एक दृष्टा की तरह। आती हुई सांस और जाती हुई सांस। मन एक समय में दो काम नहीं कर सकता अगर वह श्वासों के साथ जुड़ा हुआ है, तो यह कहीं पर भटक नहीं सकता। श्वास ही एकमात्र रास्ता है, एक डोर है जो अनंत के साथ जुड़ा हुआ।
अपने असली स्वरूप को, अपने आत्म स्वरूप को। लास्ट 2 मिनट डूब जाए। मैं आते जाते सांसों के साथ चूचे। लास्ट 1 मिनट लास्ट 30 सेकेंड Ten seconds, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0। अपने समय लेते हुए दोनों हाथों को आंखों के ऊपर ले आए। सुंदर मुस्कुराहट के साथ अपने दोनों आंखों को खोल लीजिए। तो हम जब ध्यान की अवस्था में प्रवेश करते हैं मन विचार शून्य हो जाता है, विचार शून्य की स्थिति में आ जाता है, निर्विचार होता है।
जैसे ही मन शून्य हो जाता है, थर्ड स्टेज में क्या होता है, हमारा जितना नाड़ी मंडल है उसका शुद्धिकरण होता है। जन्म जन्म का जो संस्कार होता है वह दर्द के रूप में, पीड़ा के रूप में, कष्ट के रूप में आता है जब हमारा नाड़ी मंडल का शुद्धिकरण होता है। जितना ज्यादा देर तक हम ध्यान में बैठते हैं उतना हमें यह सब स्थिति की महसूस होता है। जैसे एक बच्चा जब जन्म लेता है तो जितना दर्द होता है प्रसव के समय, जैसे उसको सहन करते हुए एक बच्चा का जन्म होता है, उसी तरह जब हमारा नाड़ी मंडल की शुद्धिकरण होता है असह्य पीड़ा होता है, दर्द का अनुभूति होता है, तो यह एक स्तर में आत्म उन्नति की तरफ हम जाते हैं। पर अगर उसी समय कोई ध्यान को छोड़ देता है कि क्योंकि दर्द हो रहा है, कोई ध्यान को रोक देता है तो आत्मोन्नति में बढ़ नहीं सकता है। तो इसको बोलते हैं कायानुपस्यना। ये सारा दर्द को सहते हुए जब हम ध्यान में बैठते हैं तो फोर्थ स्टेज क्या आता है, थर्ड आय, दिव्य चक्षु का आविर्भाव होता है। तीसरा नेत्र का उदय होता है। जब थर्ड आय एक्टिवेट होता है तभी हमें विभिन्न देश विदेश, पहाड़ पर्वत दिखाई देना शुरू होता है, जल समुद्र पेड़ पौधे ये सारा चीजें देखना शुरू हो जाता है, तरह तरह का कलर, महापुरुष बुद्ध कृष्ण जीसस क्राइस्ट ये सब दिखना शुरू हो जाता है जब थर्ड आई एक्टिवेशन हो जाता है। तो ध्यान योग का फोर्थ स्टेज जो है वह है दिव्य चक्षु का आविर्भाव। तो ध्यान योग में चार स्टेज होता है। पहला है सांसों के ऊपर ध्यान केंद्रित करना, यह पहला स्टेज है। जब हम सांसों के ऊपर ध्यान देते हैं तो सेकेंड स्टेज में हमारा मन शून्य हो जाता है, निर्विचार हो जाता है। जब मन शून्य होता है तो विश्व शक्ति का, विश्व ऊर्जा का आगमन होकर हमारा नाड़ी मंडल का शुद्धिकरण होता है। चौथा स्टेज है विपश्यना की स्थिति, दिव्य चक्षु का आविर्भाव फोर्थ स्टेज में होता है। तो यह दिव्य चक्षु श्री कृष्ण ने संजय को प्रदान किए थे, महाभारत के युद्ध को वो देखकर बताए थे, यह थर्ड आय है। यह दिव्य चक्षु ऋषि वाल्मीकि ने श्री राम के जन्म के पहले संपूर्ण रामायण देखकर लिखी थी। यही दिव्य चक्षु है जिसके माध्यम से वीर भवेंद्र स्वामी ने काल ज्ञान को जानकर
वो पूर्ण स्तुति किए थे, यही वह दिव्य चक्षु है जिसके थ्रू बोलते हैं श्रीमद् भगवत गीता में श्री कृष्ण ने, बहुनी में व्यतीताने जन्माने तब चार्जुन तान्य हम वेद सर्वाणी न त्वम वेत्थ परंतप। यह चार अध्याय के पांच नंबर श्लोक में है कि हे अर्जुन, तुम और मैं अनेक जन्म लेकर आ चुके हैं, मैं अपने समस्त जन्म को जानता हूं पर तुम नहीं जानते हो। उन्होंने अपने समस्त जन्म को इस दिव्य चक्षु के माध्यम से देख लिया था। जो महात्मा गौतम बुद्ध के पास था, जो श्री कृष्ण जिसके माध्यम से यह श्लोक अर्जुन को बता रहे हैं, इसी तरह हम जब ध्यान के अभ्यास करते हैं उसके थ्रू हमारा भी दिव्य चक्षु जगने लगता है। तो केवल अभ्यास और अभ्यास के द्वारा ही यह होता है, इसलिए यह कहा गया है कि एक प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट। दिव्य चक्षु की उपलब्धि हर कोई कर सकता है। तो चाहे वो कितने बड़ा पापी क्यों ना हो, मांसाहारी क्यों ना हो, कोई भी हो, ध्यान के थ्रू, ध्यान के द्वारा अपने पिछले संस्कार, पूर्व जन्म के जो संस्कार होता है उसको नष्ट करके वह अपने दिव्य चक्षु को जागृत कर सकता है। इसलिए PSSM में ध्यान योग को प्राधान्य दिया गया है और सबको यह बताते जाते हैं कि सबको ही ध्यान में आए, कितने बुरा व्यक्ति क्यों ना हो, ध्यान के थ्रू वो अपने को जान सकता है। तो ज्ञान योग के चार अवस्थाएं हैं, इस प्रकार कर्म योग, जैसे ज्ञान योग में श्रवण मनन निधिध्यासन और साक्षात्कार, इसी तरह ध्यान योग में भी चार स्तर के थ्रू दिव्य चक्षु का उजागर होता है। उसके बाद आता है ज्ञान योग पार्ट टू, तो वही है श्रवण मनन निधिध्यासन साक्षात्कार, पर वह किस तरह का है, जब एक ने अपने दिव्य चक्षु को जागरण कर लिया है, थर्ड आई एक्टिवेट कर लिया है, तब वह क्या करेगा, वेद से, उपनिषद से, दूसरों से वह ज्ञान को न लेकर स्वयं अपने दिव्य चक्षु के माध्यम से, थर्ड आई के माध्यम से जीसस की मैसेज, बुद्ध की मैसेज, कृष्ण की मैसेज को वो लेगा। वह अपने अंदर वो दिव्य चक्षु के माध्यम से श्रवण करेगा, मनन करेगा, वहां पे भी वो निधिध्यासन करेगा, वहां पे भी वो साक्षात्कार करेगा, पर बाह्य से नहीं अंत से। पहला है जो शरीर की स्थिति में रहता है और ज्ञान की ज्ञान योग को अपनाता है, और दूसरा है वह आत्मा की स्थिति में रहकर यह ज्ञान योग पार्ट टू हो उसका चलता है। क्या क्या जीसस क्राइस्ट बता रहे हैं वो अंदर से वह रिसीव करके उसको मनन करेगा,
कितने जगह पे ध्यान प्रचार करना है, वो उसका इंट्यूशन जगेगा अंदर से, ये करना है कहाँ पर करना है कैसे करना है, तरह तरह उसको वो उसका मनन करेगा। उसके बाद उसको अपनाने में भी उसको जन्म लग जाता है, कई कई जन्म को वो अंदर से आवाज सुनते हैं पर उसको रूप नहीं देते हैं। तो उसका जब वो कार्य रूप में ले देते हैं, ध्यान सिखाने के लिए जाते हैं उसको कार्य रूप में देते हैं, तो उसका निधिध्यासन होगा कि हाँ मुझे यहाँ पर जाना है, मुझे यह काम अभी करना है, इतने लोगों को अभी ध्यान में बिठाना है। तो वह छलांग लगाएगा वो मंजिल पे, वो निधिध्यासन का सेकेंड पार्ट है। तो दिव्य चक्षु उत्तेजित होने के बाद ये ज्ञान योग 2 की कक्षा शुरू होता है। मनन निधिध्यासन के बाद उसका साक्षात्कार होता है। वो अपने आंख बंद करके, अपने को खाली करके, अपने दिव्य चक्षु को जगाकर, अपने अंदर से प्रेरणा लेकर वो कार्य करता है। तो अज्ञानी और ज्ञानी में फर्क है। अज्ञानी एक न्यूनतम अवस्था है तो ज्ञान एक उच्चतम शिखर है। मुझे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, यह सब गोल रहेगा वो एक अज्ञानी की रहेगा। जिसका ज्ञान रहेगा वो कैसे अपने स्वरूप को जान सकेगा, दिव्य चक्षु के थ्रू वो सबकी मैसेजेस को लेने लगेगा। तो ज्ञान योग पार्ट 2 के बाद कर्म योग पार्ट 2 में प्रवेश करता है। वो सब कुछ छोड़कर, जैसे सामाजिक जो कर्म है उसको छोड़कर, वो आध्यात्मिक सेवा में प्रवेश करता है। वो सबको ध्यान सिखाने लगता है। तो घंटा घंटा तक आंख बंद करके ध्यान में बैठता है और अपने अंदर से वो मैसेज रिसीव करके उसके अनुरूप कार्य करने लगता है। सिख, जीसस क्राइस्ट ने बताया है कि सिख द किंगडम ऑफ गॉड, द किंगडम ऑफ गॉड इज विद इन। सर्वप्रथम आप ईश्वर के साम्राज्य की तलाश करो और ईश्वर का साम्राज्य अपने भीतर है। तो कर्म योग 2 में जो प्रवेश करते हैं वह जन्म परंपरा के आखिरी स्तर में है, अंतिम चरण पर है और वह फिर से यहाँ पर नहीं आते हैं। अगर आते हैं तो अपने अपने स्व इच्छा से आते हैं, वह उनका अंतिम जन्म होता है। जीसस क्राइस्ट ने बोले है इसको, वे पुनः नहीं लौटेंगे, यू विल नॉट कम अगेन, वह पुनः नहीं आएंगे। तो यह हम इस सब चीज को जानना है। एक महावीर की स्थिति, एक जीसस क्राइस्ट की स्थिति, एक गौतम बुद्ध की स्थिति जो है उसका पुनर्जन्म नहीं होता है।
क्योंकि वो सब कुछ पार करके आए हैं। इनको ही हम अवतार बोलते हैं। तो पहले तमोगुण कर्म प्रधान होता है, रजोगुण कर्म प्रधान में होते हैं। तमोगुण कर्म प्रधान में कौन होते हैं? उसका एग्जाम्पल दिए है कुंभकर्ण, जो आधा आधा वर्ष सोना और आधा वर्ष जगना, कुंभकर्ण इसका एग्जाम्पल है। जिसकी शारीरिक आवश्यकता प्रमुखता है वो तमोगुण कर्म प्रधान के होते हैं। क्या खाना क्या नहीं खाना उनको नहीं पता है, वो मांसाहारी होते हैं। दूसरा होते हैं रजोगुण कर्म प्रधान। तब मनुष्य जन्म परंपरा के कुछ जन्म होते हैं रजोगुण कर्म प्रधान होते हैं, जैसे है रावण, सभी चीजों को हड़प करना, हिंसात्मक प्रवृत्ति रहता है उनका। तो तरह तरह की उपाधि, MLA MP बनना, IAS बनना, इंजीनियर बनना, वो सारा उनका उधर की तरह ध्यान जाता है। तो वो रजोगुण प्रधान की व्यक्ति होते हैं। उसके बाद होते हैं विभीषण, वो सात्विक गुण की प्रवृत्ति में होते हैं। शुद्ध सात्विक गुण में कौन होते हैं? हनुमान। निर्गुण की स्थिति में होते हैं श्री राम। तो रजोगुण कर्म प्रधान के बाद सत्वगुण, सत्वगुण के बाद शुद्ध सात्विक गुण, उसके बाद निर्गुण की स्थिति पर पहुंचते हैं। कर्म योग पार्ट वन में प्रवेश करके वह ज्ञान योग पार्ट वन में प्रवेश करते हैं। मैं शरीर नहीं हूं, मैं आत्मा हूं, यह जानते हैं, इसको मनन करते हैं। ज्ञान योग पार्ट वन के बाद वह कर्म योग यह ध्यान योग में जाते हैं। ध्यान के द्वारा हम अपना दिव्य चक्षु को जगाते हैं। उसके बाद वह ज्ञान योग पार्ट टू में प्रवेश करते हैं। वहां पे भी वो श्रवण मनन निधिध्यासन साक्षात्कार, वो अपने अंत होता है यह सारा। उसके बाद वह कर्म योग पार्ट टू में प्रवेश करके वो अंतिम स्तर में जन्म परंपरा में रहते हैं। इस तरह आत्मा की यात्रा होता है। तो श्रीमद् भागवत में श्री कृष्ण ने कहा है, उधरेद आत्मना आत्मानम नात्मानम अवसादेत, आत्मेव ह्यात्मनो बंधुहु आत्मेव रिपुरात्मना। हमें खुद ही अपना उद्धार कर लेना चाहिए, हमारा उद्धार कोई नहीं कर सकता है, वो केवल माध्यम हो सकते हैं, कोई हमारा उद्धार नहीं कर सकता है। तो हमारा उद्धार हमें ही करना है। आज यू सो यू रीप, जैसे करनी वैसे भरनी, जैसे वोगे वैसे ही काटोगे। जो तुम करते हो उसी का नतीजा आपको भोगना ही पड़ेगा। श्रीमद् भगवत गीता में अर्जुन ने अर्जुन को संपूर्ण गीता सुना दिया श्री कृष्ण ने। उसके बाद वो क्या बोला? ये बोले कि डू आज यू इस जथेच्छसि तथा कुरु, जैसे तुम्हारा इच्छा है वैसा करो।
तो बिना मेहनत कुछ भी हासिल नहीं होता है। सब कोई ध्यान करिए, जो ध्यान नहीं करते हैं वो अपना शत्रु है, स्वयं शत्रु है। आत्मेव ह्यात्मनो बंधुः आत्मेव रिपुरात्मनः। आत्मा ही आत्मा का बंधु है। जब वो ध्यान करके ज्ञान को प्राप्त होकर अपना उद्धार स्वयं करता है, उसके साथ साथ वो सबको जगाने लगता है, एक बुद्ध की तरह, एक जीसस की तरह। हमारे पत्री जी की तरह। तो ये सारा चीज को हमें अपनाना है, इसके ऊपर हमें अमल करना है। हिंसा छोड़ो, हंसा पकड़ो। हिंसा के त्याग करके हंसा अर्थात अपने सांसों को पकड़ना चाहिए। यह श्वास ही हमारा गुरु है, यही योग परंपरा है। इसको मनन जरूर करेंगे और इसका परिणाम साक्षात्कार ही होगा। इतना कहते हुए यागिनी मैम सभी को धन्यवाद देते हुए थैंक यू डियर। साहो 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 लियर श्वेत पद्म साहो, बहुत ही अद्भुत तरीके से आपने इतनी अच्छी तरह से साझा किए हैं। आई एम प्राउड ऑफ यू, थैंक यू डियर। तो फ्रेंड्स, हमारे सारे प्रश्नों का समाधान पत्री जी हमको दे दिए हैं। आज का सेशन को और एक बार फिर से सुनिए, और एक बार फिर से सुनिए। तब तक सुनिए तब तक आपको ये पूरा बाय हार्ट ना आती, आपकी जन्म परंपरा पूरा आपके भीतर नोटर ना होती। हर पल आपको याद दिलाएगी कि आप कहाँ हो, आपके कर्तव्य क्या है, किस तरह से आपके निभाते हुए आगे जाना है। कहीं मैं रुक तो नहीं गई, योग परंपरा हमको याद दिलाएगी। बहुत ही अद्भुत सेशन रहा। थैंक यू पितामह, इतना अद्भुत ज्ञान हमको आसानी तरीके से इतनी नॉर्मल वर्ड्स में हमको समझा दिया। वी आर एवर ग्रेटफुल टू यू। अभी तक इस धरती में इतना अद्भुत गुरु कभी कभी भी किसी को भी नहीं मिला था। हम सब इतनी भाग्यवान है। गुरु से जुड़ के रहिए, मास्टर्स के पीछे मत पड़िए। गुरु को पकड़ेंगे तो इस तरह का ज्ञान हमको प्राप्त होती है। और क्या चाहिए? योग परंपरा सुनने के बाद कुछ प्रश्न आपके भीतर बाकी रहती है क्या? सब कुछ समझ में आ गया, क्या करना है, कैसे रहना है, किसी और की जरूरत ही नहीं। साधना करते रहो, ज्ञान को बढ़ाते जाओ, धारण करते जाओ, बस आगे बढ़ते ही जाओ। योग परंपरा हमारे जीवन की शैली, लाइफस्टाइल बन जाना चाहिए फ्रेंड्स, अब से लेकर। थैंक यू। सारा प्रश्न, अभी प्रश्नों का समाधान इतनी अद्भुत रूप से स्टेप बाय स्टेप, कितनी पेशेंस के साथ, सहनशीलता के साथ, कितनी अच्छी तरह से बताए हैं श्वेता।